किसी ने सोचा नहीं था कि ये एरोप्लेन इस तरह से क्रैश कर जाएगा। दोस्तों इसी 25 दिसंबर की बात है जब कजाकिस्तान के लोगों को एक एरोप्लेन बड़े ही अजीब तरीके से उड़ता हुआ दिखाई देता है, जो देखते ही देखते कुछ ही पलों में जमीन पर आकर क्रैश कर जाता है। इस प्लेन में टोटल 67 लोग सवार थे, जिसमें से पायलट समेत 38 लोग मारे गए। और जब इसके क्रैश होने के रीजन का पता लगाया गया तो इन्वेस्टिगेशन में पता चला कि इस एरोप्लेन पर पक्षियों का टकराव हुआ था, जिसे बर्ड स्ट्राइक कहते हैं। जिसके बाद पायलट ने इमरजेंसी लैंडिंग की परमिशन मांगी थी और दोस्तों लैंडिंग